तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ लोगों के ऐसे ऐसे गजब के कारनामे जिसको देखकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। नंबर 1, कार में सीट नहीं मिलने के कारण लटक कर सफर करती हुई महिला। नंबर 2, अपनी महबूबा की याद में खोया हुआ यमहा बाइक। नंबर 3, जुआरी को उन्हीं की भाषा में मुंहतोड़ जवाब देता हुआ पुलिस प्रशासन। नंबर 4, अगर इस मैडम को अपने बाल ही दिखाने थे तो कपड़े क्यों फाड़े, बाल को कपड़े के ऊपर रख लेती। बात तो सही है। नंबर 5, कृपया इस तरह की हरकतें ना करें, कोरोना का मास्क सिर्फ 10 से 15 रुपए में मिल जाता है। नंबर 6, क्योंकि माँ के पैरों में जन्नत के साथ साथ चप्पल भी होता है तो कृपया सावधान रहें। नंबर 7, मुर्गी अंडा छोड़ो, ये बताओ यहाँ पहले खंबा आया या पटरी। नंबर 8, इस फोटोग्राफर को तो भारत रत्न मिलना चाहिए। नंबर 9, चाहे आंधी आए या तूफान शादी तो होकर ही रहेगी। नंबर 10, लगता है आज किसी के अंदर कलाकार जाग उठा है। तो दोस्तों आपको इनमें से कौन सा वाला ज्यादा फनी लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।